मित्रों, चांद और उसकी चांदनी हमेशा से साहित्य में और कविता में राग रोमांस के मिथक के रूप में प्रयोग किए जाते रहे हैं। मैं उस मिथक को तोड़ते हुए एक कविता प्रस्तुत कर रहा हूँ। इस कविता का शीर्षक है मृत प्राय चांद की बुढ़िया चांदनी। मृत प्राय चांद की बुढ़िया चांदनी। मृत प्राय चांद के आलिंगन में उसकी दैहिक सड़ांध से ऊबकर बुढ़िया चांदनी भटक रही है, युवता और लावण्य की चाह में कोई नया हम सफर तलाशनी। मित्रों, मृत चांद के आलिंगन में उसकी दैहिक सड़ांध से ऊबकर बुढ़िया चांदनी भटक रही है, युवता और लावण्य की चाह में कोई नया हम सफर तलाशनी। कभी कभार लड़खड़ाकर गिर पड़ती है औंधे मुंह यह चांदनी। कभी कभार लड़खड़ाकर गिर पड़ती है औंधे मुंह कृशकाय धरती पर। सही कह रहा हूं ना? कृशकाय धरती पर हाँफती हुई, भागती हुई कैक्टस के अरण्य में बंसवारियों में लिपट जाती है श्वेत भूत प्रेतों संग। बंसवारियों में लिपट जाती है श्वेत भूत प्रेतों संग। और वे भूत प्रेत जो झटक कर खुद को उससे अलग कर लेते हैं, जो झटक कर खुद को उससे अलग कर लेते हैं, बड़बड़ाते हुए कि तुम्हारे झुर्रीदार बदन से इंसानी बदबू आ रही है। मित्रों, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि चांदनी को मनुष्य ने बहुत भोगा है, बहुत भोगा है। आगे की कविता इस प्रकार है। मायूस चांदनी सोचती है, मायूस चांदनी सोचती है, कांधे पर थोक दुखों की गठरी घसीटते हुए। कांधे पर थोक दुखों की गठरी घसीटते हुए कि कितना भोगा है मर्द इंसानों ने उसे, कि कितना भोगा है मर्द इंसानों ने उसे। चूस चिचोर कर झपट लिया है उसका ललियाया लावण्य। चूस चिचोर कर झपट लिया है उसका ललियाया लावण्य। सो इस बुढ़िया संग क्यों जीने लगा लंपट आदमी? सो इस बुढ़िया संग क्यों जीने लगा लंपट आदमी? राजसी कक्षों में मनाता है हनीमून। राजसी कक्षों में मनाता है हनीमून। मित्रों, अब चांदनी की आवश्यकता नहीं होती हनीमून मनाने के लिए। अब तो हनीमून कक्षों में, सजे संवरे कक्षों में मनाया जाता है। इस तरह राजसी कक्षों में मनाता है हनीमून। पूछता भी नहीं छत पर छितरी पड़ी विकलांग चांदनी को। पूछता भी नहीं छत पर छितरी पड़ी विकलांग चांदनी को। मित्रों, यह कविता आपको कैसी लगी? इतर ढंग से मैंने चांद और चांदनी को, विशेषतया चांदनी को वर्णित किया है। यदि कविता आपके दिल को छू गई हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। साथ ही इस कविता पर अपनी टिप्पणियां भी देने से मत चूकिएगा। धन्यवाद।